Chapter number 7, unitary method. Already you have studied about unitary method in your earlier classes. Right from class 5th, you are studying little concepts or some easy questions based on unitary method. Just like cost of 10 apples equals to rupee 80. Then what will be the cost of 25 apples? So first we are calculating cost of 1 apple by dividing 80 upon 10. So cost of 1 apple rupee 8. Then you are multiplying with this 25. So rupee 200 is the required cost of 25 apples. Clear? So in this way, similarly, you are having unitary method again. But this time a new concept is there in your chapter, and that is variation. Now variation, we are having two types. The first one is direct variation and the second one is indirect variation, also known as inverse variation. Okay. So now what is direct variation? Direct variation means what? Increase in one quantity cause increase in other quantity. That means direct variation में अगर एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो दूसरी क्वांटिटी भी बढ़ेगी. फॉर एग्ज़ाम्पल 10 रुपये में आपको 4 बैलून्स अगर मिलते हैं, ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल 10 रुपये में चलो आपको 4 बॉल मिलते हैं, तो 80 रुपये में आपको कितने बॉल मिलेंगे? इट इज़ क्लियर कट आइडिया. 10 रुपये में 4 बॉल मिल रहे हैं तो 80 रुपये में कितने बॉल मिलेंगे? सीधी सी बात है, ज़्यादा ही मिलेंगे. तो अमाउंट अगर बढ़ रही है, 10 रुपये से 80 रुपये हो रहा है, अमाउंट अगर बढ़ रही है तो नंबर ऑफ बॉल भी क्या हो रहा है? बढ़ रहा है. सो दिस इज़ योर डायरेक्ट वेरिएशन एंड आई विल शो यू हाउ टू सॉल्व क्वेश्चंस रिलेटेड टू डायरेक्ट वेरिएशन. बट बिफोर दैट, व्हाइल रीडिंग अ क्वेश्चन यू शुड नो दैट द पर्टिकुलर क्वेश्चन इज रिलेटेड टू डायरेक्ट वेरिएशन और इनडायरेक्ट वेरिएशन. सो डायरेक्ट वेरिएशन आई हैव टोल्ड यू नाउ. इनडायरेक्ट वेरिएशन, increase in one quantity cause increase in other quantity. Indirect variation is opposite of direct. Indirect में क्या होगा, एक quantity अगर बढ़ रही है तो दूसरी quantity क्या होगी? कम होगी. कैसे? For example, कोई एक काम है, उस काम को 5 human beings कर रहे हैं, ठीक है. 5 human beings कितने दिन में कर रहे हैं? 3 दिन में कर रहे हैं. तो इस किसी काम को 5 ह्यूमन बींग्स 3 दिन में करते हैं, ठीक है. मान लो अगर हम ह्यूमन बींग्स और ऐड कर रहे हैं, ठीक है, और लेबर्स ऐड कर रहे हैं, अगर हमारे पास 10 मैन हैं तो हमारा काम 3 दिन से पहले होगा कि बाद में होगा? सीधी सी बात है, पहले होगा. तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो? लेबर्स बढ़ा रहे हो. लेबर्स के नंबर को आप क्या कर रहे हो? इंक्रीज़ कर रहे हो. पहले 5 लेबर थे, अभी 10 लेबर. तो लेबर्स आपने बढ़ा दिए, पर जो आपका काम था पहले 3 दिन में होता, अब क्या होगा? 3 दिन से कम में होगा. समझ में आ रहे? देन फॉर एग्जांपल ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, वो इसको कवर करना है. अगर ये ज़्यादा स्पीड करेगा, अपनी स्पीड बढ़ाएगा, मोर स्पीड लेस टाइम, मतलब स्पीड अगर ज़्यादा करेगा अपनी चलने की तो उसको टाइम कम लगेगा. तो स्पीड बढ़ रही है पर टाइम क्या लग रहा है? उसको कम लग रहा है. तो ये कौन सा वेरिएशन है? इनवर्स वेरिएशन, इनडायरेक्ट वेरिएशन. क्लियर? सो नाउ स्टार्टिंग एक्सरसाइज. क्वेश्चन नंबर 1, एक्सरसाइज 7A. Weight of 8 identical articles is 4.8 kg. Weight
of eight identical articles equals to 4.8 kg. What is the weight of 11 such articles? So first we should know about weight of one article. So you have to write weight of one article equals to 4.8 divided by 8. So just removing decimal, so it will be like 48 upon 8 into 10. 8 1 ja 8, 8 6 ja 48, 6 by 10. So you can write 0.6 kg. So 0.6 kg is the weight of one article. Now we have to find weight of 11 articles. So 11 into 0.6, 6.6 kg is the required answer. So this is your unitary method. Now the same I will explain you by variation. So weight of 8 identical articles. What is given to you? Weight and articles. So first you have to write number of articles. Number of articles. Upon second you have to write weight. Then you have to make a box like this. Okay. Now it is given in question. Weight of 8 identical articles is 4.8 kg. So this is number of articles and this is weight in kg. So 8 articles ka jo weight hai wo kitna hai? 4.8 kg hai. फिर बोल रहा है व्हाट इज़ द वेट ऑफ 11. तो वेट नहीं पता, वेट को ले लेते हैं 8. तो 11 का कितना होगा? अब यहाँ पे एक सिंपल सा लॉजिक है, अगर 8 आर्टिकल्स का वेट 4.8 kg है तो 11 आर्टिकल्स का क्या होगा? ज़्यादा ही होगा ना, कम तो नहीं होगा. 8 आर्टिकल्स का 4.8 kg है तो 11 आर्टिकल्स का क्या होगा वेट? ज़्यादा होगा. जैसे आपके पास तीन बॉटल्स हैं, ठीक है, और उन तीन बॉटल्स का अगर वेट निकालते हैं तो 3 kg आता है. फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास 8 बॉटल्स हैं अब, ठीक है, तो 8 बॉटल्स का वेट क्या आएगा? ज़्यादा ही आएगा ना. तो दिस इज़ योर डायरेक्ट वेरिएशन. सो यू हैव टू राइट दिस इज़ द केस ऑफ डायरेक्ट वेरिएशन. ओके, सो इन डायरेक्ट वेरिएशन क्या करते हैं? डिवाइड करते हैं. किसको किसको? इसको डिवाइड करते हैं इससे और इसको डिवाइड करते हैं इससे. सो 8 अपॉन 4.8 इक्वल्स टू 11 अपॉन 8. क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये a इधर गया, 4.8 इधर गया, तो a इंटू 8 इक्वल्स टू 11 इंटू 4.8. क्लियर? नाउ ए वी हैव टू फाइंड और ए के साथ 8 मल्टीप्लीकेशन में. सो ए इक्वल्स टू 11 इंटू 4.8 अपॉन 8. क्लियर? नाउ सॉल्व दिस. सो ए इक्वल्स टू वॉट? 11 इंटू 4.8 विल बी 48 अपॉन 8. देन वी हैव टू राइट 10. बाय 10, क्योंकि 4.8 डेसिमल हटा रहे हैं, डेसिमल पर 8 प्लेसेस तो नीचे 10 है. 8 वन जा 8, 8 सिक्स जा 48. So now a equals to what? 11 into 6, 66, 66 upon 10 and finally 6.6 kg. So 11 books ka jo weight hai wo kitna aayega? 6.6 kg. So this is your direct variation. Second question is same, you can solve. Then third question is also same. In third question it is given 8 men complete a work in 6 hours. So 8 men complete a work in 6 hours. How many hours will 12 men complete the same work? So sabse pehle number of men equals to time required for work.
So it is given that 8 men complete a work in 6 hours. Then how many hours? We don't know hours. How many hours will 12 men complete the work? The number of men 12 hours kitne hai nahi pata. So let this is in. फिर से सिंपल सा लॉजिक. अब यहाँ पे 8 ह्यूमन बींग जो हैं, 8 आदमी जो हैं, वो किसी काम को 6 दिन में करते हैं. तो अगर ज़्यादा लोग हो जाएंगे, 12 लोग हो जाएंगे, तो काम क्या होगा? जल्दी होगा ना, ठीक है. तो ह्यूमन बींग्स लेबर्स अगर हम बढ़ा रहे हैं तो टाइम क्या हो रहा है? कम हो रहा है. तो लेबर्स आप बढ़ा रहे हो, टाइम कम हो रहा है, तो कौन सा वेरिएशन है? इनडायरेक्ट वेरिएशन है. So you have to write this is the case of indirect variation. And the only difference is what? Direct variation में इन दोनों को divide करते हैं, equals to इन दोनों को divide करते हैं, ये direct variation में. Indirect variation में क्या होता है? इन दोनों को multiply करते हैं और इन दोनों को equals to multiply करते हैं. So 8 into 6 equals to 12 into 8. 12 को उधर ट्रांसपोज करना है. सो 8 इंटू 6, यहाँ 12 इंटू है, वहाँ जाके डिवाइड, इक्वल्स टू 8. 6 वन जा, 6 टू जा, 2 वन जा, 2 फोर जा. सो फाइनली 4 आवर्स इज अवर रिक्वायर्ड आंसर. सो यू हैव टू रीड द क्वेश्चन केयरफुली, देन वेदर इट इज डायरेक्ट और इनडायरेक्ट यू हैव टू आइडेंटिफाई. इफ एनीबडी इज नॉट एबल टू आइडेंटिफाई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, it's easy for you if you will use unitary method. It's up to you whether you are solving by unitary or you are solving by variation.